ब्रोसेडेक्स सिरप का इस्तेमाल खांसी के इलाज में किया जाता है। ये नाक, श्वासनली और फेफड़ों में बलगम को पतला करता है, जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है। इससे ठंडक का एहसास होता है और गले की मामूली जलन से राहत मिलती है। ब्रोसेडेक्स सिरप को डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधि के अनुसार भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जाता है। आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिति और दवा के प्रति आपकी प्रतिक्रिया पर निर्भर करेगी। आपको ये दवा तब तक लेते रहना